एवरीवन, वेलकम टू टेस्ट ऑफ इंडिया। आज एक आयुर्वेदिक काढ़ा हल्दी और अजवाइन का शेयर कर रही हूँ आपसे, जो बदन दर्द, सर्दी, खांसी, हल्के फीवर और इंडाइजेशन में काफी फायदेमंद है। इसके लिए मैंने लिया है चौथाई चम्मच हल्दी, चौथाई चम्मच सेंधा नमक, आधा चम्मच अजवाइन, एक बड़ी इलायची, 3 लौंग, एक टुकड़ा दालचीनी का, 5 काली मिर्च, 4 कप पानी। इससे 2 कप काढ़ा तैयार होगा। हल्दी, दालचीनी, काली मिर्च, लौंग और अजवाइन एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है। एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं इनमें, जिसकी वजह से हार्ट हेल्थ के लिए अच्छे हैं और कैंसर के रिस्क को कम करते हैं। दालचीनी, काली मिर्च और सेंधा नमक डायबिटीज में फायदेमंद है। बड़ी इलायची शरीर को गर्मी देती है, टेस्ट को एक्टिवेट करती है। लौंग और बड़ी इलायची दोनों सर्दी, खांसी और बलगम निकालने में हेल्पफुल है। लौंग बैक्टीरिया और माइक्रो ऑर्गेनिज्म को खत्म करती है, सांस की बदबू दूर करती है। काली मिर्च कोलेस्ट्रॉल लेवल को कंट्रोल करती है। हल्दी और अजवाइन आंखों की रोशनी और अल्जाइमर जैसे रोग में फायदेमंद है। अजवाइन डाइजेशन में बहुत हेल्पफुल है। सेंधा नमक साइनस, अनिद्रा, तनाव, बॉडी पेन, हाई बीपी और अस्थमा कम करता है। यदि आपको स्टोन की प्रॉब्लम है तो सेंधा नमक में नींबू का रस मिलाकर पीने से तुरंत गलने लगता है। जैसा कि आप जानते हैं, सुबह में वात, दोपहर में पित्त और शाम में शरीर में कफ अधिक हो जाता है, इसलिए दोपहर में अजवाइन का इस्तेमाल करना चाहिए। ये काढ़ा खाली पेट न पिए। आप भी इस काढ़ा को बदलते मौसम में बदन दर्द, हल्के फीवर, इंडाइजेशन, सर्दी, खांसी और बदहजमी में उपयोग करें। ट्राई करें, काफी फायदेमंद है। घर पर रहें, सुरक्षित, स्वस्थ रहें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरे वीडियो अगर आपको अच्छे लगते हैं तो लाइक और शेयर जरूर करें। थैंक यू, टेक केयर एंड बाय बाय।